बच्चों, आज हम सीखेंगे 50 वाइल्ड एनिमल्स के नाम। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है लायन। लायन को हिंदी में शेर कहते हैं। देखो बच्चों, ये शेर है। ये जंगल का राजा कहलाता है। ये बहुत ताकतवर होता है। ये देखो बच्चों, ये है टाइगर, और हिंदी में बाघ कहते हैं। देखो बच्चों, ये बाघ है। इसके शरीर पर सुंदर धारियां होती हैं। ये बहुत तेज दौड़ता है। ये देखो, ये है एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में हाथी कहते हैं। देखो बच्चों, ये हाथी है। ये बहुत बड़ा जानवर होता है। इसकी लंबी सूंड होती है। देखो बच्चों, ये है लेपर्ड। लेपर्ड को हिंदी में तेंदुआ कहते हैं। देखो बच्चों, ये तेंदुआ है। इसके शरीर पर धब्बे होते हैं। ये पेड़ों पर भी चढ़ सकता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है चीता। चीता को हिंदी में चीता कहते हैं। देखो बच्चों, ये चीता है। ये दुनिया के सबसे तेज जानवरों में से एक है। ये देखो बच्चों, ये है बेर। बेर को हिंदी में भालू कहते हैं। देखो बच्चों, ये भालू है। ये मजबूत जानवर है। ये शहद खाना पसंद करता है बच्चों। ये देखो, ये है वुल्फ। वुल्फ को हिंदी में भेड़िया कहते हैं। देखो बच्चों, ये भेड़िया है। ये झुंड में रहता है। ये कुशल शिकारी होता है। देखो बच्चों, ये है फॉक्स। फॉक्स को हिंदी में लोमड़ी कहते हैं। देखो बच्चों, ये लोमड़ी है। ये बहुत चालाक मानी जाती है। ये जंगल में रहती है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है डियर। डियर को हिंदी में हिरन कहते हैं। देखो बच्चों, ये हिरन है। ये बहुत तेज दौड़ता है। इसके सुंदर सींग होते हैं। ये देखो बच्चों, ये है राइनोसरस। राइनोसरस को हिंदी में गैंडा कहते हैं। देखो बच्चों, ये गैंडा है। इसके नाक पर सींग होता है। ये बहुत मजबूत जानवर है बच्चों। ये देखो, ये है जिराफ। जिराफ को हिंदी में जिराफ कहते हैं। देखो बच्चों, ये जिराफ है। इसकी गर्दन बहुत लंबी होती है। ये ऊंचे पेड़ों की पत्तियां खाता है। देखो बच्चों, ये है जेब्रा। जेब्रा को हिंदी में जेब्रा कहते हैं। देखो बच्चों, ये जेब्रा है। इसके शरीर पर काली सफेद धारियां होती हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है हिप्पोपोटामस। हिप्पोपोटामस को हिंदी में दरियाई घोड़ा कहते हैं। देखो बच्चों, ये दरियाई घोड़ा है। ये पानी में रहना पसंद करता है। ये बहुत भारी होता है। ये देखो बच्चों, ये है गोरिल्ला। गोरिल्ला को हिंदी में गोरिल्ला कहते हैं। देखो बच्चों, ये गोरिल्ला है। ये बहुत ताकतवर होता है। ये जंगल में रहता है बच्चों। ये देखो, ये है कैंगरू। कैंगरू को हिंदी में कंगारू कहते हैं। देखो बच्चों, ये कंगारू है। ये कूद कर चलता है। इसके पेट पर थैली होती है। देखो बच्चों, ये है पांडा। पांडा को हिंदी में पांडा कहते हैं। देखो बच्चों, ये पांडा है। ये बांस खाना पसंद करता है। ये बहुत प्यारा दिखता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल को हिंदी में मगरमच्छ कहते हैं। देखो बच्चों, ये मगरमच्छ है। ये पानी में रहता है। इसके दांत बहुत तेज होते हैं। ये देखो बच्चों, ये है हाइना। हाइना को हिंदी में लकड़बग्घा कहते हैं। देखो बच्चों, ये लकड़बग्घा है। इसकी आवाज अलग होती है। ये जंगल में रहता है बच्चों। ये देखो, ये है बाइसन। बाइसन को हिंदी में जंगली भैंसा कहते हैं। देखो बच्चों, ये जंगली भैंसा है। ये बहुत बड़ा और शक्तिशाली होता है। इसके मजबूत सींग होते हैं। देखो बच्चों, ये है वाइल्ड बियर।
वाइल्ड बियर को हिंदी में जंगली सूअर कहते हैं। देखो बच्चों, ये जंगली सुअर है। ये जंगलों में पाया जाता है। ये बहुत ताकतवर होता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है जैकल। जैकल को हिंदी में सियार कहते हैं। देखो बच्चों, ये सियार है। ये रात में सक्रिय रहता है। ये तेज आवाज निकालता है। ये देखो बच्चों, ये है चिंपैंजी। चिंपैंजी को हिंदी में चिंपैंजी कहते हैं। देखो बच्चों, ये चिंपैंजी है। ये बहुत बुद्धिमान होता है। ये इंसानों जैसा व्यवहार कर सकता है। ये देखो, ये है ओरंगुटान। ओरंगुटान को हिंदी में ओरंगुटान कहते हैं। देखो बच्चों, ये ओरंगुटान है। ये पेड़ों पर रहता है। इसके हाथ बहुत लंबे होते हैं। देखो बच्चों, ये है कोआला। कोआला को हिंदी में कोआला कहते हैं। देखो बच्चों, ये कोआला है। ये पेड़ों पर सोता है। ये यूकेलिप्टस की पत्तियां खाता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है मीरकैट। मीरकैट को हिंदी में मीरकैट कहते हैं। देखो बच्चों, ये मीरकैट है। ये समूह में रहता है। ये पहरा देना पसंद करता है। ये देखो बच्चों, ये है स्लॉथ। स्लॉथ को हिंदी में स्लॉथ कहते हैं। देखो बच्चों, ये स्लॉथ है। ये बहुत धीरे चलता है। ये स्लॉथ ये है। पेड़ों पर रहता है बच्चों। ये देखो, ये है रेड पांडा। रेड पांडा को हिंदी में लाल पांडा कहते हैं। देखो बच्चों, ये लाल पांडा है। इसकी पूंछ झबरीली होती है। देखो बच्चों, ये है रीनडियर। रीनडियर को हिंदी में बारहसिंगा कहते हैं। देखो बच्चों, ये बारहसिंगा है। इसके सुंदर सींग होते हैं। ये ठंडे क्षेत्रों में रहता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है वॉलरस। वॉलरस को हिंदी में वॉलरस कहते हैं। देखो बच्चों, ये वालरस है। इसके लंबे दांत होते हैं। ये ठंडे समुद्री क्षेत्रों में रहता है। ये देखो बच्चों, ये है वॉम्बैट। वॉम्बैट को हिंदी में वॉम्बैट कहते हैं। देखो बच्चों, ये वॉम्बैट है। ये जमीन में बिल बनाता है। ये बहुत प्यारा जानवर है। बच्चों, ये देखो, ये है याक। याक को हिंदी में याक कहते हैं। देखो बच्चों, ये याक है। इसके लंबे बाल होते हैं। ये पहाड़ों में रहता है। देखो बच्चों, ये है टैपिर। टैपिर को हिंदी में टैपीर कहते हैं। देखो बच्चों, ये टैपीर है। इसकी नाक छोटी सूंड जैसी होती है। ये जंगलों में पाया जाता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है आर्माडिलो। आर्माडिलो को हिंदी में आर्माडिलो कहते हैं। देखो बच्चों, ये आर्माडिलो है। इसके शरीर पर कठोर कवच होता है। ये अपनी रक्षा अच्छी तरह करता है। ये देखो बच्चों, ये है प्लैटिपस। प्लैटिपस को हिंदी में प्लैटिपस कहते हैं। देखो बच्चों, ये प्लैटिपस है। इसकी चोंच बतख जैसी होती है। ये बहुत अनोखा जानवर है। बच्चों, ये देखो, ये है ऑटर। ऑटर को हिंदी में ऊदबिलाव कहते हैं। देखो बच्चों, ये ऊदबिलाव है। ये पानी में बहुत अच्छा तैरता है। ये खेलना पसंद करता है। देखो बच्चों, ये है लिंक्स। लिंक्स को हिंदी में लिंक्स कहते हैं। देखो बच्चों, ये लिंक्स है। इसके कान नुकीले होते हैं। ये तेज शिकारी है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है जैगुआर। जैगुआर को हिंदी में जगुआर कहते हैं। देखो बच्चों, ये जगुआर है। ये बड़ी जंगली बिल्ली है। ये बहुत शक्तिशाली होता है। ये देखो बच्चों, ये है मूस। मूस को हिंदी में मूस कहते हैं। देखो बच्चों, ये मूस है। इसके बड़े सींग होते हैं। ये ठंडे जंगलों में रहता है। बच्चों, ये देखो, ये है एंटीलोप। एंटीलोप को हिंदी में मृग कहते हैं। देखो बच्चों, ये मृग है। ये बहुत तेज दौड़ता है। ये घास के मैदानों में रहता है। देखो बच्चों, ये है कैमेलोपार्ड।
कैमेलोपार्ड को हिंदी में ऊंट, जिराफ प्रजाति कहते हैं। देखो बच्चों, ये कैमलोपार्ड है। ये जिराफ परिवार से जुड़ा नाम है। ये बहुत रोचक माना जाता है।